हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। इससे पहले वीडियो में आपने मेरी किचन का टूर देखा था, वो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया। मुझे बहुत सारे रिक्वेस्ट आए कि मैं अपने रेफ्रिजरेटर का भी ऑर्गेनाइजेशन आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो देखते हैं मैंने अपने फ्रिज को कैसे ऑर्गेनाइज़ किया है। तो ये मेरा रेफ्रिजरेटर है। अब हम इसमें देखते हैं कि मैंने क्या क्या रखा है। पहले मेरे फ्रिज का ओवरव्यू देख लेते हैं। पहले फ्रीजर पार्ट देखते हैं। इसमें देखिए ये आइसिंग सेक्शन है। ये मैंने एक एक्स्ट्रा आइस ट्रे लेके रखा है। अगर ज़्यादा आइस क्यूब्स चाहिए तो मैं इसे ले लेती हूँ। ये आइसक्रीम्स हैं। ये मैंने कुछ पॉप्सिकल्स, कुछ कैंडीज़ हैं जो बच्चों के लिए जमा के रखी हैं। और ये फ्रोज़न फूड है जो आधा कंज्यूम हो गया है और आधा बचा हुआ है, जिसको मैंने एक जिप लॉक बैग में डाल के रखा है ताकि, और इसके ऊपर ये एक्सपायरी डेट लिखा है ताकि मुझे पता रहे इसे कब तक कंज्यूम कर लेना है। और ये देखिए पोटैटो चीज़ है, ये भी फ्रोज़न है। ये मैंने इसमें रखा हुआ है। यहाँ पे देखिए इसमें ये चेरीज़ हैं और ये देखिए स्प्रिंकल्स हैं केक के लिए, आइसक्रीम के लिए। ये चोको चिप्स हैं और इसमें देखिए ये शेक्स में डालने के लिए और आइसक्रीम के लिए ये टूटी फ्रूटी है। अब हम नीचे वाले सेक्शन में देखते हैं। नीचे वाले सेक्शन में देखिए सबसे ऊपर ये सबसे ठंडा वाला पार्ट है। इसके अंदर मैंने ये चॉकलेट्स रखी हैं। ये कोल्ड ड्रिंक कैन है, बटर है, चीज़ है और ये क्रंचीज़ है। इसके नीचे देखते हैं तो यहाँ पे ये देखिए ये मैंने स्लिप लगा के रखा है। इससे क्या होता है, इसको आप मैट भी बोल सकते हो। इससे क्या होता है कि आपको क्लीनिंग में बहुत आसानी हो जाती है। ये बहुत ज़्यादा गंदा नहीं होता, आप इसको आसानी से साफ़ कर सकते हो। कुछ भी अगर कोई भी फूड है इस पर स्पिल होगा तो वो पहले इस पर गिरेगा, उसको हम निकाल के साफ़ कर सकते हैं। दूसरा एक अच्छा लुक भी देता है। देखिए अच्छा लग रहा है इससे मेरा फ्रिज काफ़ी। फिर देखते हैं यहाँ पे मैंने एक बास्केट रखा है। इसके अंदर ये रेडीमेड बैटर्स हैं इडली डोसा वगैरह के लिए। पीछे कुछ लेफ़्ट ओवर्स हैं जिसमें बची हुई सब्जी है, राइस है, वो सब रखा है। और ये देखिए मैंने कुछ मटर छील के रखे हैं। सुबह क्या होता है जब मुझे ऑफ़िस के लिए लंच वगैरह बनाना होता है तो मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं उस टाइम मटर छीलूँ और वो कोई सब्ज़ी बनाऊँ, तो मैं रात को मटर छील के रख लेती हूँ। इसको मैंने ऐसे फ्रेश रैप करके रखा है। इसके नीचे वाले सेक्शन में देखिए एक बास्केट है। इसके अंदर मैंने जो सब्ज़ी में हर रोज़ हमें जो भी सब्जियां यूज़ में आती हैं, जैसे कि करी पत्ता है, लेमन है, जिंजर, गार्लिक, चिलीज़, कोरिएंडर लीव्स, ये सब है, वो सब मैंने इसके अंदर एक फ्रेश रैप पॉलीज में डाल के ऐसे अलग अलग ये रखी हुई हैं। जब भी मुझे चाहिए होता है तो मैं एक साथ इसको निकाल लेती हूँ। और इससे पहले वाले वीडियो में हमने ये बताया कि कैसे हम अच्छे से सब्जियों को वॉश कर सकते हैं और एक लंबे टाइम तक उनको फ्रेश रख सकते हैं। तो अगर आप देखना चाहो तो नीचे दिए हुए लिंक में जाके देख सकते हो। ये देखिए फिर इसके बाद ये एक मेरा सैलेड बास्केट है। इसमें मैंने कुकुम्बर, टमाटोज़ और लेमन ये सब रखा है। इसमें क्या होता है, सैलेड के लिए मैं सीधा इस बास्केट को निकाल लेती हूँ। यहाँ पे मैंने जिंजर रखी है। जिंजर हम सैलेड में यूज़ तो नहीं करते, लेकिन क्या है कि अगर सुबह चाय बनानी होती है तो ये इजी एक्सेस में रहता है। मैं यहाँ से लेके और चाय बना लेती हूँ, उसमें डाल देती हूँ और मुझे बार बार जिप लॉक बैग से निकालने की ज़रूरत नहीं होती। जिंजर क्या है कि ज़्यादा एरोमेटिक नहीं है, तो जब तक हम इसका जूस नहीं निकालते हैं तो ये इसमें कोई ऑर्डर नहीं होता है, तो हम इसे खुला छोड़ सकते हैं। अब इसे नीचे देखते हैं, ये फ्रूट्स बास्केट है, बिल्कुल सामने रखा हुआ है। तो इसे क्या, जो भी फ्रिज खोलेगा तो सामने फ्रूट्स देखता है तो उसका फ्रूट्स खाने का मन होता है, वो यहाँ से ले सकता है। और पीछे मैंने एक जग में दूध रखा हुआ है, सामने ब्रेड्स हैं। उसके नीचे वाले सेक्शन में हम देखते हैं, यहाँ पर एक बास्केट है। कि मैं क्या करती हूँ कि रात को इस बास्केट में जो भी अगले दिन मुझे सब्ज़ी बनानी होती है वो इसमें मैं निकाल के सब चीज़ों से डाल लेती हूँ इसके अंदर। और ये देखिए कल मुझे बैंगन बनाना है, मैंने इसमें बैंगन रखा है, चिलीज़ हैं, करी लीव्स हैं, लेमन, जिंजर और यहाँ पे टमाटोज़ हैं। इसके अंदर मैंने कोरिएंडर लीव्स रखी हुई हैं और गार्लिक है, वो सब मैंने इसमें रखा है। इसके बाद यहाँ देखिए ये दो पैकेट्स हैं। इसमें ऊपर वाले मैंने मिंट लीव्स को वॉश करके अच्छे से और एक जिप लॉक बैग में रखा है। नीचे कोरिएंडर लीव्स हैं, उनको भी मैंने ऐसे ही वॉश करके रखा हुआ है।
वेजिटेबल बास्केट में देखते हैं, ये देखिए इसमें मैंने ये कुछ भिंडी है उनको वॉश करके और अंदर डाल के रखा हुआ है। और यहाँ पे ये देखिए ये कुछ वेजिटेबल्स, मैं क्या करती हूँ कि पूरे हफ्ते की सब्ज़ी एक साथ लाती हूँ तो उसको एक ही दिन साफ़ करके धो के और अंदर रख देती हूँ, रेडी टू यूज़ होती हैं सब चीज़ें। तो इसको मैंने फ्रेश रैप करके रखा है ताकि एक हफ्ते तक भी ये फ्रेश ही रहे। कुछ सब्जियाँ ऐसी भी है जिनको मैंने रैप नहीं किया क्योंकि क्या है जो ये 1-2 दिन में यूज़ हो जाएगी, तो इसलिए इसको रैप करने की ज़रूरत नहीं है। नीचे कुछ मौसमी है, अभी सीज़न है तो शाम को जूस के लिए मैंने खूब सारी मौसमी एक साथ ख़रीद के रखी है। अच्छा, अभी क्या है ये देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि बीच में मैंने हर स्लैब के ऊपर कुछ ना कुछ थोड़ी थोड़ी जगह बीच में छोड़ी है, जिससे क्या है कि प्रॉपर कूलिंग होती रहे और जो डोर वाला सेक्शन है उसमें भी जो है कि वो एक इवनली कूल हो जाए सब चीज़ें। तो इसको मैंने ऐसे अरेंज किया। और नीचे वाले इसको देखिए, ये मैंने इसको हाई मॉइस्चर पे रखा है ताकि ये लंबे टाइम तक फ्रेश रहे। और अब ये डोर वाले पार्ट पे देखते हैं। यहाँ देखिए ये एग ट्रे है, मैंने इसमें एग्स रखे हुए हैं, ये योगर्ट है और एक छोटे से डब्बे में मैंने कुछ ये सॉस के सैशे हैं और ये इनो वगैरह ये सब रखा है इसमें डाल के। नीचे कुछ जूसेस हैं और ये सैंडविच स्प्रेड है और ये ऑलिव्स हैं और कर्ड है। ये जो है कि बहुत इजी एक्सेस में है ये पार्ट, तो जैसे ही ब्रेकफास्ट के लिए जो भी चाहिए होता है निकालने में काफ़ी आसानी होती है। मैंने यहाँ पे अरेंज करके रखा है। ये नीचे जूस का कैन है और ये सोडा है और यहाँ पे ये कुछ सॉसेस हैं। वैसे तो सॉसेस को, जैम को, पिकल्स को, इनको फ्रीज़ में रखने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी क्या है कभी कभी जैसे अगर हम स्नैक्स बनाते हैं या फिर समोसे, गरम गरम समोसे बनाए हमने, तो उसके साथ जो एक ठंडा सॉस होता है अच्छा सा कॉम्प्लीमेंट देता है। तो और मेरे पास काफ़ी स्पेस भी था तो इसलिए मैंने इसको यहीं पे रखा हुआ है। ये देखिए कुछ सिरप्स हैं, डिफरेंट फ्लेवर्ड है ये देखिए बटर स्कॉच है, चॉकलेट सिरप है, स्ट्रॉबेरी सिरप है, ये सब शेक्स में, आइसक्रीम्स में काम आता है। तो यहाँ रखा है मैंने। नीचे देखिए सॉस है और ये कोल्ड ड्रिंक है और ये मैंने वाटर बॉटल्स रखी हैं। मैंने यहाँ पे 2 ही वाटर बॉटल ली है क्योंकि मैं इन्हीं को बार बार रिफ़िल कर लेती हूँ, ज़्यादा बॉटल्स की मुझे ज़रूरत नहीं है। तो ये था मेरा फ्रिज का पूरा ऑर्गेनाइजेशन। मैंने सब चीज़ों को कैसे अरेंज किया आपने देखा। और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़, अभी देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट वाला स्लैब है इसके अंदर ये मैंने पीछे एक छोटे से कंटेनर में ये बेकिंग सोडा रखा है। इससे क्या होता है कि इसमें कोई भी ऑर्डर नहीं होता। जब आपका फ्रिज है तो वो एक फ्रेश सी स्मेल आपको देगा, कोई भी ऑर्डर खाने का आपको नहीं आएगा। ऐसे ही मैंने ऐसा ही एक कंटेनर नीचे भी रखा है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप ऐसे लेमन को भी आधा ऐसे कट करके और ऐसे खुले में ऐसे छोड़ सकते हैं, जिससे क्या है कि आपका फ्रिज ऑर्डर लेस रहेगा। दूसरी बात क्या है कि आप ध्यान रखिए कि फ्रिज में आप कोई भी चीज़ को खुला मत छोड़िए। आप सिर्फ ऐसी चीज़ों को जो कि कहीं से कटी हुई नहीं है उसको आप सिर्फ खुला रख सकते हो, बाकी कोई भी फूड का या कुछ भी ईटेबल्स वगैरह उनको आपको खुला नहीं रखना है, वरना वो एक चीज़ की स्मेल पूरे रेफ्रिजरेटर में फैल जाती है। तो सब चीज़ों को आप ढक के और प्रॉपर्ली वॉश करके रखिए। तो ये मेरे फ्रिज का ओवरव्यू था। अब कुछ टिप्स देख लेते हैं कि आपको रेफ्रिजरेटर की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए और इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को कम करने के लिए। सबसे पहले क्या है कि जब भी आप अपने फ्रिज को रखो तो ऐसी जगह हमें रखना चाहिए ताकि उसके आगे पीछे साइड में स्पेस रहे काफ़ी, तो उसका हीट प्रॉपर मैनेज हो जाए और इलेक्ट्रिसिटी बर्डन नहीं बढ़ेगा जिससे। दूसरा क्या है कि आप बार बार फ्रिज को मत खोलिए, ऐसे अरेंज कीजिए कि आपको उसको कम से कम खोलना पड़े। और तीसरी चीज़ क्या है कि इसके अंदर आप बहुत ज़्यादा हॉट चीज़ें नहीं रखेंगे। जो भी चीज़ है पहले उसको रूम टेम्परेचर पे लेके आइए, फिर उसको रेफ्रिजरेट कीजिए। और लास्ट ये कि आप इसकी ओवर स्टफिंग मत कीजिए, इसको पूरा स्पेस दीजिए ताकि अच्छे से काम कर पाए, प्रॉपर कूलिंग कर पाए। ये है, और ऑर्डर के लिए हमने आपको बता ही दिया और आपको इसकी प्रॉपर क्लीनिंग करनी है, तो ये आपकी काफ़ी हेल्प करता है, तो आप भी इसकी उतनी केयर कीजिए। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और आप अपने फ्रिज को कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।